जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब? भाई ठीक हो माशाल्लाह। जाना कैमरा मेरी तस्वीर दिखा रहा हूँ। जी दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ खस्सी बकरे, आंडू बकरे, ये सॉरी खस्सी भी दिखाऊंगा, आंडू भी दिखाऊंगा। ये आंडू हैं, 6 बकरे हैं धुंधे और माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। कीमत लो प्राइस, इंशाल्लाह मुनासिब कीमत। डेरा गाजी खान मंडी का आपको विजिट करवाता हूँ। वीडियो लास्ट तक देखें, इंशाल्लाह बहुत ही मज़ा आएगा आपको। और ये दिखा रहा हूँ 6 बकरे हैं, 6 के 6 2 दांत हैं और आंडू हैं। ठीक है, इस तरह के बकरों का मांग रहे हैं 40-40 हज़ार रुपया पुट्ठा। और आपको फ़ाइनल प्राइस में इंशाल्लाह आपको बता देता हूँ। और आपके मुनासिब और मोहब्बत वाली प्राइस होगी इंशाल्लाह, फ़ाइनल प्राइस होगी। और ये आपको मिलेगा इंशाल्लाह 27 हज़ार का पुट्ठा, 6 बकरे। इस ये देखें आपको कौन देगा इस धुंधे बकरे, कोई भी नहीं देता 27 हज़ार के पुट्ठे पे। ठीक है, आंडू छोटे छोटे बच्चे सेल हो रहे हैं 20-20 हज़ार रुपये में। और ये बकरे देखिए आप माशाल्लाह बहुत ही मुनासिब और कम प्राइस इंशाल्लाह। जो भी दोस्त लेना चाहते हैं इंशाल्लाह कांटेक्ट करें। और बहुत ही प्यारी चीज़ें और मुनासिब रेट में आपको ये 6 बकरे, बहुत ही अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। वीडियो लास्ट तक देखें, इसमें खस्सी बकरी भी हैं, छोटे भी होंगे, पूरी मंडी का विज़िट होगा इंशाल्लाह, पट्ठे भी होंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह एंड तक वीडियो देखें, आपको मज़ा आएगा। और रेट मुनासिब है इंशाल्लाह, और मोहब्बत वाली कीमत होगी इंशाल्लाह। देख रहे हैं आप, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं और रेट भी मुनासिब है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें बकरे, एक अबला खड़ा हुआ है, राजनपुरी पे खड़े हुए हैं माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, खूबसूरत क्वालिटी वाले बकरे माशाल्लाह। माशाल्लाह क्वालिटी देखनी पड़ती, का तो देखें इनका। और ये खड़े हुए 7 बकरे धुंधे, इनमें खीरे भी हैं, एक बकरा माशाल्लाह, या 2 बकरे खीरे हैं, ये वाले दरमियान वाले। बाकी धुंधे बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये बड़े बकरे सारे, ये देख का तो देखें इनके हाइट, आप ये चेक करें। और आपको ये इंशाल्लाह 29 का पुट्ठा मिल जाएगा फ़ाइनल प्राइस में माशाल्लाह। धुंधे हैं, बहुत ही प्यारी चीज़ें और मुनासिब रेट हैं। बड़ा बकरा वो भी साथ है, ये 2 बड़े बकरे हैं, तीसरा ये है। इसमें एक बकरा छोटा खड़ा हुआ है, डेयरी में एक छोटा बकरा खड़ा हुआ, लाड है माशाल्लाह। 7 बकरों की मुनासिब रेट है। फ़ाइनल प्राइस आपको बता रहा हूँ, जो है देने लेने वाली बात है, मोहब्बत वाली बात है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, क्वालिटी नंबर 1 में माशाल्लाह। 7 बकरे ये भी आ रहे हैं, वीडियो देखिए इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। बहुत ही प्यारी चीज़ें, 40-40 वाले बकरे भी साथ खड़े हुए हैं। ये डेयरी लाड के लाड मिलेगी आपको इंशाल्लाह एक साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अच्छी लगे वीडियो तो लाइक शेयर भी कर दें। और व्हाट्सअप नंबर भी आपको बता देता हूँ, 0336805686। ये व्हाट्सअप नंबर है मेरा। और आप आएँ इंशाल्लाह, विज़िट करें हमारे पास। हमारे गाँव में हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आपको अच्छे जानवर मिलेंगे, हमसे सिर्फ मिलेंगे। ठीक है, और आप पहले तो मंडी का विज़िट कर लें, रेट चेक करें खुद ही, और हमारे पास बाद में आए। जी दोस्तों माशाल्लाह ये खस्सी बकरे खड़े हुए 5 हैं, और 5 माशाल्लाह अच्छे वज़न में और ख़ूबसूरत बकरे खड़े हुए हैं। एक एक करके दिखा यार, ये देखें माशाल्लाह। आपको जो भी बकरा चाहिए स्क्रीन शॉट सेंड करें। संडे है माशाल्लाह, ये इसका वज़न भी चेक करें। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। ये आपको मिलेगा इंशाल्लाह कोई 33 का पुट्ठा मिल जाएगा। वैसे तो हम 45 हज़ार रुपये पुट्ठा मांग रहे हैं। ये राजनपुरी शेरा है, ये बकरा खड़ा हुआ है, और वो खड़े हुए बकरे माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं। आप आएँ इंशाल्लाह, विज़िट करें, या फिर ये ऑनलाइन ख़रीदारी कर लें। ये आपको कम प्राइस और फाइनल प्राइस बताइए। आप चाहे जहाँ भी विज़िट कर लें, इस तरह का पुट्ठा आपको कोई भी नहीं देगा इंशाल्लाह। जो मैंने आपको रेट बोला है, मुनासिब और मोहब्बत वाला रेट बोला है, इस तरह की कीमत में कोई भी नहीं देगा आपको इंशाल्लाह। कम प्राइस है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। खस्सी बकरे हैं, धुंधे हैं, ये 5 माशाल्लाह। चलो ये देखें माशाल्लाह, ये देखें इस शेरे को भी देखें। 40 का बकरा शेर है, 38-37 का वो है, ये भी 34-35 का है। इस तरह खड़े हुए बकरे। ये संडा खड़ा हुआ है, इसको भी देखें, इसका गोश्त भी देखें। ठीक है, 35-35 हज़ार रुपये के बकरे हैं सारे माशाल्लाह। आपको मुनासिब और कम प्राइस बोली है, मोहब्बत वाला रेट बोला हुआ है। और ये खड़े हुए हैं एक रेड कलर में माशाल्लाह, एक अबलक में है, दोनों 2 दांत है, और खस्सी है माशाल्लाह। ये जोड़ी आपको मिल जाएगी 65 हज़ार रुपये की। ठीक है, ये दोनों खस्सी है माशाल्लाह, अच्छे बकरे हैं, खूबसूरत है, वज़न भी अच्छा है, हाइट भी अच्छी है। ये आप खुद देख सकते हैं माशाल्लाह, मुनासिब कीमत में जोड़ी आपको मिलेगी इंशाल्लाह 65 हज़ार रुपये की फ़ाइनल प्राइस। आराम आराम कान्ना चेक, क्या हाल है? खैर है, ठीक हो माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं, वीडियो लास्ट तक देखें इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। और ये खस्सी खड़े हुए हैं, 5 बकरे हैं,
और आपको मिलेगा इंशाल्लाह 28,500 के पुट्ठे पे, और बहुत ही मुनासिब कीमत कम प्राइस है। बकरे माशाल्लाह अच्छे हैं। ये बार तो करा यार बकरा रहता खस्सी बकरे माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। और ये 40,000 38,000 मांग रहे हैं पुट्ठा वगैरह। ना करो यार इस तरह। मैंने कहा यार क्यों ना करो, जायज़ जो रोज़ी अपने रोज़े हक हलाल के रखें, बंदा दे दे जायज़ रेट पे। ये बकरे माशाल्लाह अच्छे हैं। 28,500 पुट्ठे पे। जो भी दोस्त लेना चाहते हैं इंशाल्लाह कांटेक्ट करें। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। उसकी अपनी ख़रीदारी है माशाल्लाह। उसको थोड़ी सी रोज़ी मैंने रखवा के बात की है। अच्छे बकरे हैं माशाल्लाह, खस्सी है, धुंधे है, अच्छे बकरे 500। और ये आपको 5 बकरे दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। बड़े बकरे माशाल्लाह, अच्छी रोज़ी देने वाले बकरे हैं और अच्छी हाइट लेंथ में हैं। क्योंकि कारोबारी बंदा, बिजनेसमैन जो बंदा है वो इंशाल्लाह हमसे रब्ता करे, आपको जायज़ रेट पे जानवर मिल जाएंगे। इसमें 35 हज़ार वाले बकरे खड़े हुए हैं और आपको इंशाल्लाह ये आपको मिल जाएंगे 28,500 के पुट्ठे पे। ये भी फाइनल मिलेंगे आपको इंशाल्लाह। 35 खैर है यार, ठीक है, आपको लगा 500 मजदूरी हलाल दे बने, ठीक है, कस्टमर बनाओ, रूटीन बनाओ। बकरे अच्छे माशाल्लाह। कला बकरा दिखा लें बा, इसमें एक छोटा बकरा खड़ा हुआ है जो 25 हज़ार रुपये तक है, सीधी सी बात है। और बड़े खड़े हुए 35 वाले भी बकरे खड़े हुए हैं, ये वाले देखें, और ये भी देखें, और वो खड़ा वो भी देखें। खस्सी बकरे, धुंधे बकरे माशाल्लाह ये। और जो भी चाहिए इंशाल्लाह लाड है, दिखा रहा हूँ आपको लाडे। और अल्हम्दुलिल्लाह जो कीमत बताई इसी कीमत में इंशाल्लाह बकरे मिल जाएंगे। और कार्गो भी करवा देंगे इधर से, जिस शहर में भी आप हैं इंशाल्लाह कार्गो भी मिल जाएगी आपको। और ये मक्खी चीना बकरा है माशाल्लाह, अच्छा बकरा है माशाल्लाह, ज़बरदस्त है। धुंधे और खस्सी बकरे हैं, 500 के 5। और ये जोड़ा मेल फीमेल खड़ा हुआ है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जोड़ा जो भी दोस्त लेना चाहते हैं 30,000 रुपये का है। गॉट यार को गॉट में अब ब्लैक में माशाल्लाह प्यारे कलर में, शेरा कलर आता है इनमें, खूबसूरत माशाल्लाह। इन्हें मुँह और तेगा प्यारे कलर है माशाल्लाह। जोड़ा मेल और फीमेल है, अच्छी जोड़ी है माशाल्लाह। ये मेल है, वो वाली फीमेल है इसके साथ वाले। क्योंकि पेयर लेना चाहते हैं दोस्त जो भी होते हैं ना, वो उनके लिए इंशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। क्या बात है। 8 में ये वाली फीमेल है, ये मेल है जी दोस्तों माशाल्लाह। धुंधा बकरा VIP 45,000 का, और अच्छी 5 लंबाई, इसकी हाइट लेंथ, VIP दाना माशाल्लाह, एक नंबर ओरिजिनल चीज़ है। ये आंडू है और 2 दांत है, खस्सी नहीं है, आंडू बकरा है माशाल्लाह। VIP चीज़ है। इसकी हाइट लेंथ देखी जाए, ये डेरा गाजी खान मंडी में इंशाल्लाह खड़ा हुआ बकरा, एक नंबर और VIP। ये अपना बकरा है माशाल्लाह, और आपको मुनासिब रेट में इंशाल्लाह ये चीज़ मिल जाएगी। और ये खड़े हुए 6 बकरे खड़े हुए 30 हज़ार रुपये के मिलेंगे। ये सारे संडे हैं, मोटे हैं और खस्सी है माशाल्लाह। ये देखें, आपको खुद ही नज़र आएगा। नागरा भी खड़ा हुआ है, शेरा भी खड़ा हुआ है। इनमें अच्छी हाइट लेंथ देखी जाती है। कादपुर देखना चाहता है इसका, अच्छी रोज़ी दे जाएंगे। 40 हज़ार इस टाइम भी सेल का 32-33 का पुट्ठा आराम से सेल होता है, क्योंकि कम प्राइस दे रहा हूँ। सजावल गॉड फार्म डेरा गाजी खान, ये देख लें, ठीक है। जो भी दोस्त आना चाहते हैं इंशाल्लाह हमारे डेरा गाजी खान एरिया में, तो हमसे कांटेक्ट लाजमी करें, आपको कम प्राइस में जानवर मिलेंगे इंशाल्लाह। एक बार ज़रूर आजमा के देख लें, चेक करके देख लें इंशाल्लाह। अच्छे और मुनासिब रेट में इंशाल्लाह आपको जानवर मिलेंगे। और बहुत ही प्यारी चीज़ें होती हैं। इसकी झालर दिखाओ यार, ये झालर देखें माशाल्लाह। हाइट इसका VIP नकोड़ा माशाल्लाह। अल्लाह करे जो भी दोस्त आना चाहते हैं उनका नसीब में हो जाए। ये 42 में लगा दूंगा, 42 में इंशाल्लाह। VIP चीज़ 60,000 का बकरा है माशाल्लाह। इसकी हाइट देखें, इसकी लंबाई देखें, दुम देखें माशाल्लाह, कान देखें। ये चीज़ होती है माशाल्लाह गोट फार्मिंग के लिए, यहाँ से ये चीज़ें रखी जाएँ आपको। ये आपको 30 हज़ार वारे का और मुफ्त में दे रहा हूँ। अब मेरी वीडियो इसी तरह की होगी इंशाल्लाह। आप वीडियो शौक़ से देखें, आपको इंशाल्लाह कम प्राइस में जानवर मिलेंगे रोज़ी के लिए। सलाम अलैकुम चाचा ज़फ़र, क्या हाल है तेरा? ठीक है, तगड़ा है, तबीयत ठीक है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। कितने का बकरा लिखने त्राए? 70 हज़ार दे ली खड़ी। देसे कितने दे? 10 साल आज हक हो। हाँ 50 का ना जायज़ कर। बकरे वड्डे माशाल्लाह, दिसते पन काद भी चंगा है, हाइट भी है। गौर फार्मिंग के लिहाज से माशाल्लाह बहुत ही बड़े बकरे माशाल्लाह ये तीनों। चाचा ज़फ़र 50 हज़ार बन समेसन फाइनल, ठीक है पैसे जायज़ हैं। मेरी निगाह में 45-46 दिन निगाह 50 हैं, बिल्कुल है। बकरे कमी का नहीं माशाल्लाह, चंगे बकरे हैं।
कद काट चंगा खूबसूरती भी है बकरा की माशाल्लाह, अच्छी चीज़ें हैं, बहुत ही प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। चलो जो भी दोस्त रहेगा आपको बताऊंगा मैं इंशाल्लाह। ठीक है, थैंक यू।